હેલો ગુજરાત ન્યુઝ ચેનલ માં રૂપાલી ના બધા મુખ્ય સમાચાર આજે સિંહ દર્શન માટે અભ્યારણ ખુલ્લું મૂકવામાં લોકો નું ઓનલાઈન બુકિંગ કરવામાં આવેલ હતું ત્યારે આજે ઘણા બધા પ્રવાસીઓ સાસણ અભ્યારણ માં આજે સિંહો ને જોવા માટે ગયેલ હતા આમ જોઈએ તો દર સાલ કરતા આ વખતે ત્રણ ચાર દિવસ વહેલા સિંહ દર્શન નું ઓપનિંગ કરવામાં આવેલ હોય કારણ કે તારીખ દસ ના રોજ ભારત ના રાષ્ટ્રપતિ શાસન મુલાકાત લેવા માટે આવવાના હોય જેથી કરીને આજે સાત ઓક્ટોબરે અભયારણ ઓપનિંગ કરવામાં આવેલ હતું ના હજી બાઈકો લેવાની બાકી આવે શું

उम्र से जोगा तो उम्र आज है। हाँ। बीच में मुंबई क्या देखा आपने आज सफारी में? हमने देखा एक लायन और लायनस को साथ में और बहुत अच्छा लगा देख के। कैसा फीलिंग करता है कैसा लगा नेचुरल ब्यूटीफुल मैजेस्टिक तो राज्य के सभी पार्क सात तारीख से खुले तो उसी के तहत में गिर भी आज सात तारीख से खुलना है लेकिन सर बाकी 16 अक्टूबर से का बात कर रहे हैं तो हमें टेंटेटिव प्रोग्राम मिला है तो वो टेंटेटिव प्रोग्राम के तो टें अकॉर्डिंग इस बार कुछ खास होगा क्या होगी शासन की इतने। खास की बात करते हैं तो वीर हमेशा ही खास प्लांट्स की स्पीशीज है तीन सौ अड़तीस बर्ड्स की स्पीशीज है फोर्टी सेवन जो है मेमल्स रेप्टाइल्स की स्पीशीज़ है फोर्टी वन मेमल्स की स्पीशीज़ है उसके अलावा बहुत कुछ है तो टूरिस्ट जो आते हैं वो डाइवर्सिटी पर भी काफ़ी सारे टूरिस्ट है वो देखते हैं तो गिर हमेशा से स्पेशल रहा है और आज है अंदर से अच्छा। एक अच्छा एक्सपीरियंस है क्योंकि मानसून का सीजन है और तो लगभग मानसून एंड हो रहा है तो ये एक डिफरेंट एक्सपीरियंस उनको मिलता है लस ग्रीन फॉरेस्ट है उसमें वाइल्ड लाइफ का मूवमेंट है और साथ में जो स्प्रिंग्स हैं उन सब और उसी के तहत में जो जंगल सफारी है अपना हाँ वो भी घीर में जो चलता है वो भी सात तारीख से आज ओपन कर दिया गया है और हर साल की तरह हमारा जो सेलिमोनल फंक्शन होता है और ये भी बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, है हेलो गुजरात न्यूज़ चैनल मा रूपाली ना बद्धा ने नमस्ते मित्रों फरी मरिशू